बाले झबरे दृष्टि पैनी, फटी लूंगी नग्न तन, किंतु अंतर दीप्त थाया, काश साय उन्मुक्त मन। जी हाँ, आज मैं आप लोगों के सामने छायावाद के मूर्धन्य कवि महाप्राण निराला की ही बात कर रही हूँ। यूँ तो निराला जी को एक विद्रोही और संघर्षी कवि के रूप में जाना जाता है, परंतु मेरा मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में प्रेम का एक अनन्य स्थान होता है और उसी स्थान, उसी झरोखे से झांकते हुए महाप्राण निराला ने भी अपने भावों को अभिव्यक्ति दी और उस व्यक्ति की अभिव्यंजना बांधो न नाव इस ठाव बंधु कविता में हुई। कविता को समझने से पहले हम उसके भाव को समझ लेते हैं। कविता में कहीं भी कवि का अपनी प्रेयसी के साथ मधुर वार्तालाप नहीं हुआ है, केवल आंखों ही आंखों में इजहार हुआ है। जो बिहारी के दोहे कहत नटत रीझत खिजत, मिलत खिलत लजियात, और भरे भवन में करत हो नैनन ही सो बात, अर्थात समस्त परिवारजन के उपस्थित रहते हुए भी नायक और नायिका अपने प्रेम व्यापार को मनाना, कहना, नाट जाना और प्रेम के समस्त व्यापार को अपनी आंखों ही आंखों में इजहार कर देते हैं। कुछ इसी प्रकार का भाव इस कविता में भी है। जब व्यक्ति प्रेम में होता है तो वह अपनी प्रेमिका के साथ जिन जिन जगहों पर अपने समय को बिताए रहता है, वहाँ पे जाने पर उसकी अनुपस्थिति में हर व्यक्ति को उन सब चीज़ों का स्मरण होता है। कुछ ऐसा ही महाकवि निराला के साथ भी हुआ। वह जब गंगा घाट पर एक लंबे समय अंतराल के पश्चात पहुँचते हैं तो वह नाविक को उस स्थान पर नाव बांधने से मना कर देते हैं, क्योंकि कभी स्नान करते हुए एक रूप सौंदर्य से परिपूर्ण नायिका से उनकी मुलाकात हुई थी। उनकी आंखें उस पर धंस गई थी, अर्थात वह पूर्ण रूप से उस पर आसक्त हो गए थे। प्रेयसी ने भी अपनी मधुर मधुर मुस्कान के द्वारा अपने प्रेम के भावों को, अंतर्मन के भावों को प्रकट किया, अर्थात कवि की भावनाओं को, उसके प्रेम को स्वीकार किया। यूँ तो आप सभी जानते हैं कि जब व्यक्ति प्रेम में होता है तो उसे अनेक प्रकार की लांछनाओं को सुनना पड़ता है, समाज की कुरीतियों का सामना करना पड़ता है। लेकिन यहाँ कवि की प्रेयसी अत्यंत वाक्पटु है, जो अपने वाक चातुर्य के द्वारा समस्त समाज को निरुत्तर कर देती है। कुछ इसी प्रकार का भाव भी इसी कविता में है। इस कविता में इसके भाव गुण के अनुरूप ही माधुर्य गुण परिपूर्ण है और भाषा भी उसी के अनुरूप है। तो चलिए हम उस कविता को सुनते हैं, जिसका शीर्षक है बांधो ना नाव इस ठाव। बांधो ना नाव इस ठावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु, पूछेगा सारा गावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु, यह घाटे वही जिस पर हंसे कर, वह कभी नहाती थी धसे कर। यह घाटे वही जिस पर हंसे कर, वह कभी नहाती थी धसे कर, आंखें रह जाती थी फंसे कर। कपते थे दोनों पावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु, पूछेगा सारा गावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु। वह हंसी बहुते कुछ कहती थी, वह हंसी बहुते कुछ कहती थी, सबकी सुनती थी सहती थी, सबकी सुनती थी सहती थी, देती थी सबके दावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु, पूछेगा सारा गावे बंधु, बांधो ना नाव इस ठावे बंधु। धन्यवाद।